अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक हो दोस्तों? मैं ये जिस जगह पे खड़ा हूँ, आप ये देखें, ये किनारे पे दरख्त हैं और ये जगह जो है ना, आपको काफ़ी गहरी नज़र आ रही है। आप ये देख सकते हैं और वो दूर तक इसके किनारे के साथ साथ ना आपको दरख्त लगे हुए नज़र आ रहे हैं। तो ये पानी का एक खुश्क हुआ तालाब है, आप इसको देख सकते हैं। मगर अभी चूँकि बारिशों का मौसम शुरू हो गया है और सैलाब के चांसेस हैं, तो ये दिखाने का मकसद आपको ये है कि जब फ्लड आता है यहाँ पे, तो सबसे पहले जो दरिया का पानी पहुँचता है ना, वो इस जगह पहुँचता है। पहले ऐसी जो चीज़ें जगह होती हैं ना, टोबे होते हैं, तालाब होते हैं, ये भी खुश्क हुए पड़े हुए हैं। सबसे पहले दरिया इनको फिल करता है। सैलाब का जो पानी होता है सबसे पहले यहाँ पे आता है और उसके बाद जो है ना, वो इस तरफ जंगल में चढ़ना शुरू होता है और आगे वादियों की